जम्मू कश्मीर में प्रतिभा की कोई कमी नहीं है, लेकिन उसको सही समय और सही दिशा की तलाश है। ऐसी ही एक युवती हमारे साथ है, जो सिंगिंग में अपना नाम रोशन करना चाहती है। नाम रितिका कक्कड़ है और ये नेहा कक्कड़ जो सिंगिंग में अपना लोहा मनवा चुकी है, उनको अपना आइडल मानती हैं और उन्हीं का पहला गाना भी ये गा चुकी हैं। उन्हीं से बात करते हैं। रितिका जी, स्वागत आपका पंजाब केसरी में। थैंक यू सो मच सर। आप सिंगिंग में इस छोटी सी उम्र में सिंगिंग में अपना एक नाम बनाना चाहती हैं, जी। क्या कहेंगे और कब आपको ये लगा कि आप सिंगिंग की तरफ जाएं? जो कि मेरी सिंगिंग की शुरुआत थी, ये मेरे स्कूल से शुरू हुई है। हमारे स्कूल में एक म्यूज़िक हॉल हुआ करता था, जहाँ पे बच्चे प्रैक्टिस करते थे और जब मैं उस रूम के बाहर आना-जाना लगा रहता था, तो जब मैं उन बच्चों को सुनती थी गाते हुए, तो जब मैं घर पे आके उसी चीज़ को गुनगुनाती थी, तब मुझे पता चला कि मुझ में गाने का एक टैलेंट है। और जब वो मैंने टैलेंट अपने मम्मा-पापा को दिखाया कि मेरे में भी एक टैलेंट है गाने का, तो फिर उन्होंने जाके कहीं न कहीं मुझे सपोर्ट किया और आज मैं यहाँ तक पहुँच पाई हूँ। कितनी मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि आपने जी। बताया था जब हमसे बातचीत कर रही थी आप, तो आपने बताया था कि आप सिंगिंग अभी फिलहाल 1 साल ही हुआ आपको जी, जी। सीखते हुए। जी, बिल्कुल। तो आपको कैसा लग रहा है और आगे रिस्पॉन्स जो है इसका कैसा मिल रहा है आपको? जैसे कि मैंने फर्स्ट जो कवर सॉन्ग है ये नेहा कक्कड़ जी का किया था और उस गाने को लेकर मुझे जम्मू से और पंजाब से काफ़ी ज़्यादा प्यार मिला, जहाँ से मेरी जो एल्बम की जर्नी है वो स्टार्ट हुई। और मेरा ये कहना कि अभी जैसे कि मेरा नाम बन रहा है धीरे-धीरे करके और मुझे पंजाब से काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि मैं जागरण, सूफ़ी प्रोग्राम्स, लाइव इवेंट्स होते हैं जो म्यूज़िक के, मैं सब पंजाब में कर रही हूँ। और यही मैं जम्मू वालों को कहना चाहती हूँ कि जो भी हमारे जम्मू के नए आर्टिस्ट हैं, उनको भी आगे आने का मौका दिया जाए। आप भी जम्मू की आर्टिस्ट हैं, जी, जी। कलाकार हैं। यहाँ कैसा रिस्पॉन्स मिलता है? जैसा आपने कहा कि आप जी। पंजाब में भी गई, जी, वहाँ बिल्कुल। पर आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। जी। पंजाब में किन-किन सिंगर के साथ गाना गाया और यहाँ की सरकार को आप क्या कहना चाहती हैं? मैंने पंजाब में काफ़ी बड़े-बड़े आर्टिस्टों के साथ काम किया है। जी खान जी हो गए, माशाली जी हो गए, मास्टर सलीम जी हो गए, कन्वर ग्रेवाल जी हो गए, सरदार अली जी हो गए, सुल्ताना सिस्टर्स होगी। मैंने इन सभी के साथ स्टेज परफ़ॉर्मेंस की और बहुत अच्छा लगता है कि हम जब जम्मू से उठ के पंजाब में या कहीं भी बाहर जाके काम करते हैं, तो अपने आप में बहुत एक प्राउड मोमेंट होता है वो, कि हम जम्मू के होने वाले हैं और हम बाहर जाके इतने बड़े-बड़े आर्टिस्टों के साथ काम कर रहे हैं। और जो मेरी सबसे बड़ी जो ब्लेसिंग है वो नकोदर दरबार में बाबा मुराद शाह जी, लाडी साईं जी, उनके दरबार में जब से मैं जाने लगी और एक दिली तमन्ना थी कि मैं उनके दरबार में सिर्फ़ एक बार हाज़िरी लगाऊँ, और बाबा जी ने वो मेरी मुराद पूरी की और मैं उस दरबार में हाज़िरी लगा के आई हूँ और मैं उस चीज़ को अपनी लाइफ़ में सबसे बड़ी एक ब्लेसिंग समझती हूँ। हाल-फिलहाल में आपने एक एल्बम निकाली है, जी। आप वो थोड़ा गुनगुना के हमारे दर्शकों को ज़रूर बताएँगी? जी, बिल्कुल। जो मेरा एक नया सॉन्ग रिसेंटली रिलीज़िंग हो चुकी है उस गाने की, गाने का नाम है खुदा दी कसम, और चंद लाइनें मैं आप सभी को सुनाऊँगी। ओ खुदा दी कसम सब छोड़ आइयां, ओदे नाम वादे सारे तोड़ आइयां। ओ खुदा दी कसम सब छोड़ आइयां, ओदे नाम वादे सारे तोड़ आइयां। जे नहीं सी करना तू प्यार वे सजना, मेरे नाल क्यों लाइया। तू बेशरम तू की देते मरदे, मेरे ना जीने या ओदे ना जीने। तू बेशरम तू की देते मरदे, मेरे ना जीने या ओदे ना जीने। बहुत खूबसूरत आवाज़ है आपकी। हम अपने दर्शकों से कहना चाहेंगे कि जी। आपको ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करें जी, और आपकी आवाज़ जैसे बाकी सिंगर्स हैं, जल्द आप उस मुकाम तक पहुँचे। लेकिन कहीं न कहीं जम्मू के अंदर जो हमारे जम्मू कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा प्रतिभा है, जी। तो इसको और ज़्यादा निखारने की ज़रूरत है। सरकार से आप क्या इल्तिजा करेंगी?
मैं यही जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं हमारे जम्मू में, जितने भी नेता वगैरह हैं, मैं उनसे यही कहना चाहती हूँ कि जिस तरह हमारे जो जम्मू के आर्टिस्ट बाहर जाके हमारे कल्चर और हमारे आर्ट को प्रेजेंट करते हैं बाहर जाके, और जम्मू वालों को भी ध्यान रखना चाहिए कि कौन सा आर्टिस्ट बाहर जाके हमारे जम्मू के कल्चर और आर्ट को प्रेजेंट कर रहा है, और उसी आर्टिस्ट को हमें जम्मू में भी आगे उनका नाम करना चाहिए। आपका जो नया सॉन्ग रिलीज हुआ है, जी। आप ज़्यादा से ज़्यादा उसको लोगों तक पहुँचाने के लिए क्या कहना चाहती हैं दर्शकों से? जी, बिल्कुल। मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो मेरा नया गाना रिलीज़ हुआ है, आप वीडियो जाके ज़रूर देखें कि मैंने अपने जम्मू को ही उसमें प्रमोट किया है। जैसे हमारा मुबारक मंडी हो गया, हमारे जम्मू की फ़िल्म सिटी होगी, शूट करने को मैं बाहर जाके भी कर सकती थी, पंजाब में या कहीं भी, बट मैंने अपने जम्मू के कल्चर को ही उसमें प्रमोट किया है। और मैं आप सभी को यही कहना चाहती हूँ कि आप वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएँ आपको वीडियो कैसा लगा, और इस गाने पे रील्स बना के मुझे इंस्टा पे ज़रूर टैग कीजिए। मेरी इंस्टा की आईडी है रितिका कक्कड़ ऑफिशियल 786, और मेरे आगे आने वाले जो प्रोजेक्ट हैं वो मेरे अपने यूट्यूब चैनल पे रिलीज़ होंगे, और आप मेरा सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा यूट्यूब चैनल है जम्मू दी रितिका कक्कड़। पंजाब केसरी के दर्शकों के लिए क्या कहना चाहेंगी आप? मैं यही कहना चाहती हूँ, जिन बच्चों में भी कोई ना कोई टैलेंट है, वो अपना टैलेंट बाहर लाइए। अगर आपके पेरेंट्स आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो आप अपने पेरेंट्स को बताइए, कि उनको प्रूफ कीजिए कि हमारे में कोई भी टैलेंट हो, वो मजबूर हो जाए आपको सपोर्ट करने पे। और मैं उन पेरेंट्स को भी यही कहना चाहती हूँ कि अगर आपके बच्चे में कोई भी टैलेंट है, तो आप उन्हें ज़रूर सपोर्ट कीजिए, जैसे मेरे पेरेंट्स ने मुझे किया है और आज मैं यहाँ तक पहुँच पाई हूँ। आप नेहा कक्कड़ की को अपना आइडल मानती जी। हैं। कभी मौका मिलेगा उनसे मिलने का तो क्या कहेंगी उनको आप? कुछ नहीं कहूँगी, बस उनको देखना ही एक बहुत बड़ा हो जाए, क्योंकि मैंने तो ये सोचा ही नहीं था कि मैं मास्टर सलीम जी के साथ काम करूँगी, जी खान जी के साथ करूँगी। ये तो मैं एक सपना ही देखती थी, जिसे मैंने धीरे-धीरे करके पूरा किया है, और जो कि नेहा कक्कड़ जी हैं, मैं उनसे भी मिलने का जो सपना है अपना, मैं बहुत जल्दी वो पूरा करूँगी। आप मास्टर सलीम जी से गुजारिश कर सकती हैं, वो आपको नेहा कक्कड़ से मिला देंगी। लेकिन आपका पहला जो गाना जी, आपने गाया था, हम जी, उसको भी सुनना चाहेंगे। जी, बिल्कुल। जिनके लिए हम रोते हैं, वो किसी और की बाहों में सोते हैं। जिनके लिए हम रोते हैं, वो किसी और की बाहों में सोते हैं। हम गलियों में भटकते फिरते हैं, वो समंदर किनारों पे होते हैं। जिनके लिए हम रोते हैं, वो किसी और की बाहों में सोते हैं। तो आपने इस मखमली आवाज़ को सुना और अब इनको यही उम्मीद है कि यहाँ की सरकार और यहाँ के जो बड़े कलाकार हैं या बड़े विभाग हैं, वो इनकी कला को पहचाने और इन जैसी और भी कई कलाकार होंगी, उनकी कदर ज़रूर करनी चाहिए और इनको आगे बढ़ाने में एक मौका ज़रूर देना चाहिए ताकि जम्मू की प्रतिभा जो है, वो और ज़्यादा निखर पाए। वीडियो जर्नलिस्ट तनवीर सिंह के साथ रविंद्र श्रीवास्तव, पंजाब केसरी, जम्मू।